नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल फ्री एजुकेशन में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आरआरबी एनटीपीसी के मॉडल पेपर 8 को सॉल्व करेंगे। इस मॉडल पेपर में हमने आरआरबी एनटीपीसी के सिलेबस के अकॉर्डिंग जनरल नॉलेज, जनरल साइंस एवं जनरल करंट अफेयर्स के टॉप इंपोर्टेंट 30 क्वेश्चन को सिलेक्ट करा है और इन 30 क्वेश्चन के संबंध में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं आपकी परीक्षा के हिसाब से उन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें, यहाँ से आपको बहुत सारी चीजें सीखने को मिल जाएंगी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, मेट्रो मैन के उपनाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों यदि आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता है तो अपना आंसर लगाएं कमेंट बॉक्स में और वीडियो के लास्ट में हमें ये जरूर बताएं कि आपने 30 में से कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया। तो इस प्रकार से आपका मूल्यांकन भी हो जाएगा। तो मेट्रो मैन के उपनाम से जाना जाता है श्रीधरन को, यानी कि इस क्वेश्चन का जो ए ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, श्रीधरन कौन है? तो श्रीधरन जी दिल्ली मेट्रो के भूतपूर्व निर्देशक रहे हैं, ठीक है, और दिल्ली मेट्रो के निर्माण में इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही है, इसलिए इनको मेट्रो मैन के उपनाम से जाना जाता है। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, हाल ही में जारी आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो आपको बताना है। तो देखिए, हाल ही में आईसीसी की एक टेस्ट रैंकिंग जारी की गई है, इसमें अपना देश भारत जो है पहले रैंक पर रहा है, पहले स्थान पर रहा है। यदि हम बात करें न्यूजीलैंड की तो न्यूजीलैंड जो है दूसरे स्थान पर रहा है और दक्षिण अफ्रीका रहा है तीसरे स्थान पर, ठीक है। और मैं कई बार आपको बता भी चुका हूँ आईसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? दुबई में इसका हेडक्वार्टर है। इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? तो शशांक मनोहर इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन है, शशांक मनोहर। अच्छा, पूछ ले कि इसके सीईओ कौन है? तो मनु साहनी इसके सीईओ हैं, ठीक है। तो ये सभी फैक्ट आपको याद रखना है। नंबर थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में अनंत सीतलवाड़ का निधन हुआ है, वो कौन थे? तो अनंत सीतलवाड़ का निधन हुआ है, आपको बताना है कौन थे। तो अनंत सीतलवाड़ जी प्रतिष्ठित क्रिकेट कमेंटेटर थे, यानी कि इस क्वेश्चन का जो सी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 4 क्वेश्चन है, सुशासन दिवस यानी कि गुड गवर्नेंस डे कब मनाया जाता है? तो सुशासन दिवस प्रत्येक वर्ष 25 दिसंबर को मनाया जाता है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो ए ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, जितने भी दिवस होते हैं मैं उनकी थीम जरूर बताता हूँ। तो ये सुशासन दिवस क्यों मनाया जाता है? तो देखिए, भारत के प्रसिद्ध पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी की वाजपेयी के जन्म के उपलक्ष्य पर केंद्र सरकार संपूर्ण भारत में गुड गवर्नेंस डे का आयोजन करती है, ठीक है। और इनका जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था 25 दिसंबर 1924 को, ठीक है। तो ये इनका जन्म भी याद रखना है। उनका प्लेस क्या था, कहाँ के थे? तो एमपी के ग्वालियर शहर से ये थे, बिलोंग करते थे, इनका जन्म हुआ था। तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 5 क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किन किन नामों से किया गया है? तो ये पूछा जाता है। तो भारतीय संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख जो है 2 नामों से किया गया है। कौन कौन से? भारत तथा इंडिया, ठीक है। देखिए, मैं आपको बता दूं कि जो हमारा आर्टिकल पहला है, अनुच्छेद 1 है, उसमें लिखा है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का संघ होगा, अर्थात हमारे राष्ट्र का उल्लेख 2 नामों से किया गया है, भारत और इंडिया। हिंदुस्तान वगैरह ये कुछ नहीं है, ठीक है। तो नंबर 6 क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा मानव विकास सूचकांक यानी कि एचडीआई का पैरामीटर नहीं है? आपको बताना है कि कौन सा नहीं है। तो देख लेते हैं। देखिए, जीवन प्रत्याशा है, शिक्षा है, प्रति व्यक्ति आय है, लेकिन ये सामाजिक असमानता ये इसका पैरामीटर नहीं है। तो सबसे पहले तो इसको समझ लेते हैं। देखिए, एचडीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, ठीक है। एचडीआई का प्रयोग करके यह पता लगाया जाता है कि कोई देश विकसित है, विकासशील है या फिर अविकसित है। और एचडीआई जो है अपने आंकड़े 3 प्रकार से प्रस्तुत करता है। एक तो उस देश की जीवन प्रत्याशा के आधार पर, दूसरी उस देश की शिक्षा के आधार पर और तीसरी उस देश की प्रति व्यक्ति आय के आधार पर। तो एचडीआई के कितने पैरामीटर हैं? 3 पैरामीटर हैं, ये चौथा नहीं है। और हमें क्या बताना था कि नहीं है। अच्छा, एक और यहाँ से फैक्ट बनता है, जो एचडीआई है इसका डेवलपमेंट किसने किया था? तो इसको डेवलप किया था पाकिस्तान के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री हैं मकबूल उल हक। इनका आप नाम याद रखें, मकबूल उल हक, ठीक है। चाहे तो नोट डाउन कर लें, ये फैक्ट पूछा जाता है। तो चलिए, नंबर 7 क्वेश्चन है, थोड़ा सा कठिन हो सकता है। शिवाजी के अष्टप्रधान सदस्यों में कौन सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था?
तो देखिए आप लोग जानते हैं कि शिवाजी की जो सलाहकार परिषद थी उसको क्या कहते थे, अष्टप्रधान परिषद कहते थे। और इसमें से कौन सा सदस्य विदेशी मामलों की देखरेख करता था, तो विदेशी मामलों की देखरेख करने वाले सदस्य को कहते थे सुमंत, यानी कि इस क्वेश्चन का जो डी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 8 क्वेश्चन करंट अफेयर से रिलेटेड है। हाल ही में दुनिया का सबसे छोटा बंदर जीवाश्म कहां पर मिला है, तो हाल ही में दुनिया का सबसे छोटा बंदर जीवाश्म मिला है पेरू में, ठीक है। और पेरू में भी कहां पर, अमेज़न के जंगलों में मिला है, ठीक है। तो आप इसको याद रखेंगे। नंबर 9 क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। सुषमा स्वराज का निधन कब हुआ, तो देखिए सुषमा स्वराज का निधन हुआ था 6 अगस्त 2019 को, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, यदि पूछा जाए कहां पर हुआ, तो सुषमा स्वराज का जो निधन है वो हुआ था दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में, ठीक है। तो यदि इनका और जन्म पूछा जाए कहाँ पर हुआ, तो ये अंबाला हरियाणा राज्य से बिलोंग करती थी। इनके पास कुछ रिकॉर्ड हैं वो पूछे जा सकते हैं। भारत की पहली महिला विदेश मंत्री बनी, ठीक है। और दिल्ली की पहली महिला जो है मुख्यमंत्री बनी, ठीक है। और लोकसभा में पहली महिला नेता प्रतिपक्ष बनी, 3 रिकॉर्ड। और चौथी रिकॉर्ड इनके पास है भाजपा की पहली महिला राष्ट्रीय मंत्री बनने का रिकॉर्ड। ये 4 रिकॉर्ड इनके पास हैं। अच्छा, ये टोटल 3 बार विधायक बनी थी, ठीक है, 3 बार विधायक, और 4 बार ये राज्यसभा में सांसद, ठीक है, और 3 बार लोकसभा में सांसद, यानी कि टोटल यदि बात करें सांसद की तो 7 बार सांसद और 3 बार विधायक। तो ये कुछ इनके पास रिकॉर्ड हैं, चूंकि परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, बहुत ही प्रसिद्ध थी ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 10 क्वेश्चन है, माचिस की तीली पर किसका मसाला लगा होता है, तो माचिस की तीली पर फास्फोरस का मसाला लगा होता है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो ए ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। नंबर 11 क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रिट केवल सरकारी पदाधिकारियों के विरुद्ध जारी की जा सकती है, तो सरकारी पदाधिकारियों के विरुद्ध कौन सी रिट जारी की जा सकती है, परमादेश, यानी कि इस क्वेश्चन का जो बी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 12 क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, तो स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल जो थे वो थे चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य। देखिए इस क्वेश्चन को 2 प्रकार से पूछा जाता है। स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, तो प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, लॉर्ड माउंटबेटन। लेकिन भारतीय शब्द जुड़ा तो भारतीय में कौन हो जाएंगे, चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य। तो दोनों आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 13 क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO का मुख्यालय कहाँ स्थित है, तो WHO का मुख्यालय जेनेवा में स्थित है, ठीक है। यानी कि इस क्वेश्चन का जो बी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसका फुल फॉर्म होता है। यदि हम बात करें इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। पूछा जाता है 7 अप्रैल 1948 को इसकी स्थापना हुई थी। और आप लोग जानते होंगे कि प्रत्येक वर्ष 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, तो ये भी आपको याद रखना है। नंबर 14 क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है, जम्मू कश्मीर से धारा 370 के साथ कौन सी धारा हटा ली गई है, तो देखिए जम्मू कश्मीर में धारा 370 हटा ली गई है, आप लोग जानते हैं। और 370 के साथ में धारा 35A को भी हटा लिया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो ए ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, ये धारा 370 क्या थी, तो धारा 370 के तहत जो है जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था, ठीक है। और ये जो धारा 35A है ये क्या थी, तो इसके तहत जम्मू कश्मीर के निवासियों को विशेष प्रकार की नागरिकता और संपत्ति के अधिकार दिए गए थे, जो कि अब दोनों हट गई हैं, ठीक है। अच्छा, एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो धारा 370 है ये जम्मू कश्मीर में कब लागू हुई, तो 26 जनवरी 1957 को ये धारा जम्मू कश्मीर में लागू हुई थी, धारा 370। तो आप याद रखेंगे 26 जनवरी 1957। नंबर 15 क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बनाए जाने के बाद भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी हो गई है, तो देखिए 7 केंद्र शासित प्रदेश पहले ही से थे, अब एक जम्मू कश्मीर और लद्दाख को भी बनाया गया है, यानी कि 2 केंद्र शासित प्रदेश और जुड़ गए हैं। तो केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी हो गई है, 9 हो गई है, ठीक है। और देखिए यदि हम बात करें कि राज्य कितने हो गए हैं, तो राज्य पहले कितने थे, हमारे 29 थे, जिसमें जम्मू कश्मीर भी शामिल था। लेकिन जम्मू कश्मीर अब क्या हो गया है, केंद्र शासित प्रदेश बन गया है, तो राज्यों की संख्या घटकर कितनी। नंबर 16 क्वेश्चन है, सूर्योदय का देश किस देश का उपनाम है, तो सूर्योदय का देश किसको कहा जाता है, तो देखिए जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है। अच्छा, यदि हम बात करें थाईलैंड की, तो थाईलैंड को सफेद हाथियों का देश कहा जाता है। यदि हम बात करें लाओस की, तो 1000 हाथियों का देश लाओस को कहा जाता है, ठीक है। तो जापान को कहते हैं सूर्योदय का देश, थाईलैंड को कहते हैं सफेद हाथियों का देश, और लाओस को कहते हैं 1000 हाथियों का देश। 17 क्वेश्चन है, बगदाद किस देश की राजधानी है,
तो बगदाद जो है वो इराक देश की राजधानी है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 18 क्वेश्चन है, विश्व में चावल के उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है, आपको बताना है। तो पूरे विश्व में चावल के उत्पादन में अपने देश भारत का दूसरा स्थान है। अच्छा, यदि हम बात करें कि प्रथम स्थान पर कौन है, तो प्रथम स्थान पर चाइना है और अपना देश भारत दूसरे स्थान पर है। नंबर 20 क्वेश्चन है, यहाँ से भी हम 3-4 फैक्ट को समझेंगे। ताजमहल को डिजाइन करने वाले वास्तुकार कौन था, तो ताजमहल को डिजाइन करने वाला वास्तुकार का नाम था उस्ताद अहमद लाहौरी, यानी कि इस क्वेश्चन का जो बी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, किसने करवाया था निर्माण, तो शाहजहां ने करवाया था अपनी बेगम मुमताज महल की याद में। ठीक है, और देखिए यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि इसके जो मिस्त्री या निर्माता है वो कौन थे, तो उस्ताद ईसा, आपको याद रखना है, उस्ताद ईसा इसके मिस्त्री थे। ठीक है, तो दो प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं। एक तो बनता है कि इसके वास्तुकार कौन थे, तो उस्ताद अहमद लाहौरी। यदि पूछे कि इसके मिस्त्री या फिर निर्माता कौन थे, तो उस्ताद ईसा इसका मिस्त्री था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख, नंबर 21 क्वेश्चन भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। कारगिल अनटोल्ड स्टोरी फ्रॉम द वार के लेखक कौन है, एक प्रसिद्ध पुस्तक है, इसके लेखक आपको बताना है। तो इसके लेखक हैं रचना बिष्ट रावत, यानी कि इस क्वेश्चन का जो ए ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। और देखिए इस बुक को कारगिल युद्ध की 20वीं वर्षगांठ पर लॉन्च किया गया, और 20वीं वर्षगांठ कब थी, तो अभी 26 जुलाई 2019 को इसकी 20वीं वर्षगांठ थी। जो कारगिल का युद्ध हुआ था वो कब हुआ था, 26 जुलाई 1999 में। ठीक है, 26 जुलाई 1999 में कारगिल का युद्ध हुआ था, और इसकी 20वीं वर्षगांठ कब थी, 2019 26 जुलाई में। इसी के दिन इस पुस्तक को लॉन्च किया गया, और इस पुस्तक को किसने लिखा, रचना बिष्ट रावत ने इस पुस्तक को लिखा। अच्छा, 26 जुलाई को हम प्रत्येक वर्ष एक दिवस मनाते हैं, कौन सा दिवस मनाते हैं, कारगिल दिवस। ठीक है, तो इसी दिवस के मौके पर इस पुस्तक को लॉन्च किया गया। ये पुस्तक इंपॉर्टेंट है, और जितनी भी पुस्तकें हैं 2019 में जो लिखी गई इंपॉर्टेंट, उन पर मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, तो आपको बहुत ही जल्दी मिल जाएगा। नंबर 22 क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच संयुक्त अभ्यास गरुड़ 6 शुरू हुआ है। तो देखिए हाल ही में भारत और फ्रांस की वायुसेना के साथ संयुक्त अभ्यास शुरू हुआ है, जिसका नाम क्या है, गरुड़ 6, भारत और फ्रांस की वायुसेना के बीच में। तो आप इसको याद रखेंगे। नंबर 23 क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत मिशन के तहत देश के कितने प्रतिशत लोगों की शौचालयों तक पहुंच सुनिश्चित की गई है। तो देखिए आर्थिक सर्वेक्षण 2019 के अनुसार 93.1% लोगों की शौचालयों तक पहुंच सुनिश्चित की गई है, यानी कि इस क्वेश्चन का जो डी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 24 क्वेश्चन है, बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है। तो देखिए जो बेसबॉल है ये यूएसए यानी कि अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है। और देखिए यदि हम बात करें स्पेन का राष्ट्रीय खेल क्या होता है, तो यहाँ पर सांड युद्ध करवाए जाते हैं, आप लोग जानते हैं सांड युद्ध बहुत ही फेमस युद्ध है, यहाँ का राष्ट्रीय खेल है। कनाडा का आपको पता होना चाहिए, आइस हॉकी कनाडा का राष्ट्रीय खेल है, और स्कॉटलैंड का रग्बी फुटबॉल यहाँ का राष्ट्रीय खेल है। ठीक है, तो चारों आपको याद रखना है। नंबर 25 क्वेश्चन है, रुपए चिन्ह की रचना किसके द्वारा की गई। तो देखिए जो अपना रुपए का जो चिन्ह होता है, जो सिंबल होता है, इस प्रकार से होता है, इसकी रचना किसने की, तो रुपए चिन्ह की रचना की है उदय कुमार ने। ठीक है, और उदय कुमार ने कब की, तो 2010 में उदय कुमार ने रुपए चिन्ह की रचना की थी। और देखिए हमारा देश दुनिया का ऐसा 5वां देश बन गया है जिसकी मुद्रा की अलग पहचान है, जिससे डॉलर की पहचान क्या है, इस प्रकार से डॉलर का सिंबल होता है, इसी प्रकार से हमारे रुपए का सिंबल इस प्रकार से होता है। ठीक है, आप लोगों ने देखा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 26 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस में एक तीखी गंध होती है, तो आपको बताना है। तो देखिए जो अमोनिया होती है इसमें विशेष प्रकार की एक तीखी गंध होती है, और अमोनिया को हम NH3 से जो है व्यक्त करते हैं। नंबर 27 क्वेश्चन है, उस प्रक्रिया का नाम क्या है जिसमें गैस सीधे ठोस में परिवर्तित हो जाती है। तो उस प्रक्रिया को हम कहते हैं डिपोजिशन। ठीक है, यदि हम बात करें हिंदी में, तो हिंदी में इसको क्या कहेंगे, निक्षेपण कहेंगे। ठीक है, निक्षेपण, गैस से सीधे ठोस में परिवर्तित होने की प्रक्रिया निक्षेपण या फिर डिपोजिशन कहलाती है। नंबर 28 क्वेश्चन थोड़ा सा कठिन हो सकता है, पार्थिव ग्रह कौन कौन से हैं, आपको बताना है। तो देखिए पार्थिव ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, इन 4 ग्रहों को पार्थिव ग्रह कहते हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का जो बी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, ये पार्थिव ग्रह होते क्या हैं, तो देखिए ऐसे ग्रह जो घनत्व और गुरुत्वाकर्षण में पृथ्वी के समान होते हैं उनको पार्थिव ग्रह या फिर आंतरिक ग्रह कहते हैं। ठीक है, और ऐसे 4 ग्रह हैं, कौन कौन से, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल।
अच्छा, इनको छोड़कर से जितने भी ग्रह बचते हैं वो वाह या फिर बृहस्पति ग्रह कहलाते हैं। वो कौन कौन से हैं? बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। ये चार जो हैं इनको हम क्या बोलते हैं? वाह या फिर बृहस्पति ग्रह बोलते हैं। ठीक है, तो आप वाह और आंतरिक, बृहस्पति और पार्थिव, इनमें अंतर समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 29 क्वेश्चन है, फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन थे? तो देखिए, फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन थे? वाटरमैन। ठीक है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नंबर 30 क्वेश्चन है, चंद्रयान मिशन 2 कब लॉन्च किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चंद्रयान से एक क्वेश्चन पूछा जाएगा एग्जाम में। देखिए, चंद्रयान मिशन 2 को लॉन्च किया गया था 22 जुलाई 2019 को। ठीक है, यानी कि उस क्वेश्चन का जो सी ऑप्शन है ये सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, और कितने बजे लॉन्च किया गया था? तो ये किया गया था 2:43 पर। हो सकता है आपसे टाइम भी पूछ लें। देखिए, होना क्या था कि इसके पहले 15 जुलाई को लॉन्च किया जाना था, लेकिन कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण इसको 22 जुलाई 2019 को लॉन्च किया गया था। और कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो ये हरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था, आप लोग जानते होंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारे 30 क्वेश्चन फिनिश होते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको प्लीज़ लाइक करके ही जाना। अपने मित्रों के साथ इसको स्टडी ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करके जाना। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना, क्योंकि जब भी मैं कोई नया लेटेस्ट मॉडल पेपर डालूं तो आपको सबसे पहले मिल जाए। और इसी प्रकार के 8 मॉडल पेपर हम बना चुके हैं और भी कंटिन्यू बनाने की कोशिश करेंगे। आप अपने विचार बताएं कि आपको कितने देर से चाहिए, रोजाना चाहिए, पर एक दिन के अंतर से चाहिए मॉडल पेपर। और ये पुराने मॉडल पेपर देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट विजिट कर सकते हैं, या फिर अभी आपको स्क्रीन पर 3 इंपॉर्टेंट वीडियो दिख रहे होंगे, उनको भी वॉच कर लें। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।